व्हाट्सअप राइडर्स, हेलो एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो हमारे चैनल पे चल रहा है 30 डे 30 मोटो व्लॉग चैलेंज। और आज मेरे हाथ में ये पार्ले लेके मैंने वीडियो स्टार्ट क्यों किया, क्योंकि यार ये देखो, ये बच्चा देखो कितना प्यारा है। इकड़े इकड़े वाला कितना मस्त है ना, छोटू सा। अब इसको मैं पार्ले देखो, जब मैं यहाँ पे वीडियो स्टार्ट कर रहा था सो ये मुझे दिख गया, तो इसके वजह से मैं सबसे पहले तो इसको पार्ले फीड करूँगा, उसके बाद अपनी इंट्रो देके यहाँ से निकलेंगे। इतना शांत तरीके से देखो ना, उसको मैं बिस्किट खिलाऊँ फिर भी वो इतना हड़बड़ा नहीं रहा, ठीक है। जब बच्चा खा खा कितना प्यारा है। नहीं भाई, मेरे घर पे निकी नहीं रहती तो मैं इसको उठा के ले जाता घर पे। पता है निकी कौन है? निकी मेरा पेट है, वो कुत्ती है, वो भी सेम ऐसे ही कलर की। वो भी रोड से उठाए थे भाई उसको, ऐसा नहीं कि मैंने शॉप से लाया कहाँ से। वो भी स्ट्रीट डॉग है लेकिन रहते मेरे घर में। देखो कितना छोटू सा हो गया भाई, उसका पेट भी अंदर घुस गया पूरा। यार आप लोग का 10 रुपये जाएगा, लेकिन भाई इनके ज़िंदगी का 2 दिन और बढ़ जाएगा यार। इनके ब्लेसिंग्स लेना भाई। मैं तो बोल रहा हूँ किसी इंसान को हेल्प मत करो एक टाइम पे, लेकिन इनको कर दो भाई। फेंकेंगे नहीं, यहाँ पे है वेस्ट के लिए, फिर भी लोग यहाँ पे आते हैं और फेंक के जाते हैं। बाकी और करते हैं आज की वीडियो की शुरुआत। देखो और बस पीछे से अपनी बाइक कितनी मस्त लग रही है। और आज की राइड है मॉर्निंग राइड रहने वाली है। मॉर्निंग राइड मतलब देखो कितना बजा है, 9:43 हो रहा है। इंडिकेटर्स बिठाए थे ना भाई, इसका क्या बताओ भाई। इंडिकेटर तो बहुत बढ़िया है, ब्राइट है, लेकिन इसी निकल रहा है भाई। अब मेरे को अलग से डबल साइडेड टेप लेके उसको चिपकाना पड़ेगा। 3M टेप तो हमारे यहाँ पे मिलने से रहा, ये खाता रहेगा यहाँ पे। और अपन अपनी वीडियो की शुरुआत करते हैं। Let's hit the road. भाई ये वाले पैच पे कभी भी यार मेरे को बातें करने का मन ही नहीं करता, बस बाइक भगाने पे मन करता है। भगाने पे नहीं, बाइक भगाने में, सॉरी। छोटा बच्चा क्या देख रहा था। मॉर्निंग में इतना ज़्यादा क्राउड मिल गया भाई, लेकिन मज़ा तो आता है इस वाले क्राउड में भाई। और आज सुबह सुबह देखो कितनी प्यारी धूप है, एकदम गोल्डन गोल्डन। शुक्र है कि आज बारिश नहीं, बारिश दिखा रहा है भाई, आज दोपहर से बारिश है। अब NS राइडर मिला है, देखते हैं रेस करता है क्या। रिएक्ट भी नहीं करेगा भाई, पता है क्या। भाई कोई ऐसे रेस लगा ले यार बस मेरे से, उसमें हेलमेट पहना हो बस। छपरी लोग नहीं मिलना चाहिए। के लिए एक चीज़ आई है मतलब मैंने ऑर्डर किया था, वो आ गया है पार्सल। मैंने जैसे कि मैंने बोला था बहुत सारे मॉड्स होने वाले हैं, एक और मॉड होने वाला है इसमें। और आप लोगों को वो पसंद आएगा ही आएगा, ठीक है। और उससे पहले एक बात बता देता हूँ भाई कि यार पता नहीं कौन बहन का भाई है और माँ का, किसके माँ का बेटा है और किसके बहन का भाई है, पता नहीं। साला कौन नज़र लगा रहा है अपने चैनल पर यार। लिटरली इतना अच्छा कंटेंट बना रहा हूँ, फिर भी भाई 100 to 100 व्यूज़ आ रहे हैं, मैक्स टू मैक्स 300। इसको क्या व्यूज़ बोलते हैं क्या भाई? इतना मेहनत करके यार इतना कम व्यूज़, पता ही नहीं भाई। पहले यार मेरे व्यूज़ आराम से 1000 क्रॉस कर जाते थे, 1000 नहीं तो 700 800 तो क्रॉस कर जाते थे। पता है भाई ये भी बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन भाई आप तो 500 भी भाई वो टच नहीं कर पा रहे, ठीक है। ये फिल्टर कर लेते हैं ट्रैफिक को। देखो ये ऐसे अनपढ़ रहते हैं ना भाई, सीधा लेन चेंज कर लेते हैं बिना इंडिकेटर के। उसको पता है भाई मैं पीछे से ऐसे ही थोड़ी आ रहा हूँ, इतना ज़ोर से भाई आवाज़ आ रहा है अपने बाइक का, फिर भी ऐसे रहते हैं ना। अब मुझे पता है यहाँ पे स्पीड ब्रेकर है, फिर भी पता नहीं भाई क्यों मेरा मन करता है थ्रॉटल दो अंदर से वो।
फिर से ब्रेक मारना पड़ता है मेरे को। देखो रिक्शा वाले, ये तो भाई गजब ही रहता है यार, इनका तो कोई क्या ही कहना है, इनमें तो इंडिकेटर रहता ही नहीं है। तो भाई लोग यार जो नए व्यूअर्स आ रहे हैं ना चैनल पे भाई, वो लोग इतना प्यारा प्यारा कमेंट कर रहे हैं ना। सो सॉरी भाई लोग, मैंने स्टार्टिंग में ही कमेंट दिखा दिया आप लोग को कि कितने प्यारे प्यारे कमेंट्स आए थे, लेकिन मैं बोलना भूल गया। तो यार आप लोग इतना प्यार दिखा रहे हो ना, नए व्यूअर्स ऐसे ही प्यार दिखाओ यार, और ऐसे हमारे साथ जुड़ जाओ। बहुत मज़ा आ रहा है यार, आप लोग का ऐसे सपोर्ट मिल रहा है ना, तो एक ना वीडियो बनाने के और एक मोटिवेशन मिलता है भाई। भले व्यूज़ कम आए लेकिन भाई कुछ भी हो जाए भाई, 30 मोटो व्लॉग करके ही रहूँगा मैं। और इस वाले पे हाईवे पे है ना, तो 100 के ऊपर बाइक तो जाती ही नहीं, बस ट्रैफिक मिलता है। और आगे गया ना बाईपास एरिया में, तो वहाँ पे भाई ट्रैफिक थोड़ा सा कम मिलता है भाई, मिलता है वो वहाँ पे एक ही जगह पे जाके ट्रैफिक मिलता है। और वो भी जहाँ पे मैं बाइक का 5th गियर तक जहाँ पे चेक करता हूँ ना टॉप स्पीड, वो वाले पैच पे लिटरली अच्छे पैच पे जाके उधर ट्रैफिक मिलता है। अरे भाई आगे क्या है तेरे सामने, जाता क्यों नहीं? ये ऐसे रहते भाई, इतना मस्त बाइक भाई, इनके पास गाड़ी है फिर भी ये। हाँ भाई ब्रेक मार तू भाई लो, इसके लिए कोई घोड़ा गाड़ी लाओ यार छोटी सी। सब यहाँ पे स्लो करते और हम भाई थ्रॉटल छोड़ते ही नहीं। ओ भाई ये रहता है देखिए बहन, कोई नहीं, अब यहाँ पे थोड़ा सा बाइक को भगाते हैं। देखते हैं यहाँ पे कितनी भागते हैं। वन 130 जाते यार, और भी जाते लेकिन वो बीच में गाड़ी आ गई। कोई नहीं, मॉर्निंग हाई पर मजा आया। एक तो बाइक भगाने में फोकस कर रहा हूँ मैं। और ये रहा वो लोकेशन जहाँ से मैं हर बार वीडियो स्टार्ट करता हूँ, मतलब मैक्सिमम टाइम जब से मैंने 30 मोटो व्लॉग चैलेंज लिया है, यहाँ से स्टार्ट करता हूँ। बहुत बढ़िया लोकेशन है भाई। और आज का मैंने सोचा था मॉर्निंग हाई पर वहीं से स्टार्ट करूँ, लेकिन सोचा एक नया लोकेशन भी आप लोग को दिखाना चाहिए। इसके वजह से थोड़ा सा मैं आगे चला गया था चाकन एरिया में, और वहाँ पर जाते टाइम इसलिए मैंने वीडियो नहीं बनाया क्योंकि भाई आप लोगों ने वहाँ तक का रोड का पहले ही देख चुके हो, और वो वाला वीडियो आप लोगों ने देखा ही होगा। और यार हाँ, एक बात आप लोग को बताना चाहता हूँ भाई, जब तक ये 30 डे चैलेंज हो रहा है ना, तो ये जब तक कंप्लीट नहीं होता तो भाई आप लोग यार मेरे जो है 2K सब्सक्राइबर कंप्लीट करा दो भाई। देखो यार बहुत पास हूँ भाई, उसके 2K सब्सक्राइबर के बहुत ज़्यादा करीब हूँ, तो प्लीज़ यार करवा दो, अपना भाई समझ के करवा दो यार।
घर तक राइड। यहाँ से मैं आगे कंटिन्यू कर सकता था, लेकिन वहाँ से वही रोड है सेम, इसके वजह से अब वो जो रोड पे मैं नहीं जाऊँगा। बहुत दिनों बाद इतने सुबह सुबह मैं व्लॉग बना रहा हूँ, पता है क्या? 10 भी नहीं बजा अभी तक, 5 मिनट का मैं। और यार 200 सब्सक्राइबर, सॉरी 200 बोल रहा हूँ, 2000 सब्सक्राइबर भाई। 2000 सब्सक्राइबर के बहुत ज़्यादा करीब हूँ भाई। बस कुछ 120 कुछ लगते होंगे या 180 कुछ लग रहे होंगे। यहाँ पे शो ही हो रहा होगा यार। आप लोग प्लीज़ यार करा। सो भाई लोग जो भी नए व्यूअर्स सारे चैनल पे, मेक श्योर आप लोग सब्सक्राइब कर लो चैनल पे। बहुत मज़ा आ रहा है यार। मैं डेली वीडियोज़ डाल रहा हूँ, आप लोगों ने देखा ही होगा स्टार्टिंग में क्या भाई, ये यार बहुत मज़ा आ रहा है भाई। आप लोग और सपोर्ट तो दिखा रहे हो ना नए नए व्यूअर्स, जो बहुत प्यारे हो यार आप लोग। ऐसे यार बने रहो हमारे साथ। और अब थोड़ा सा ऑफ रोड पैच आ गया है तो ऑफ रोड करते हैं। वैसे ऑफ रोड पैच है नहीं भाई, ये रोड है, लेकिन ये रोड कहलाने का लायक नहीं है। देखा अब यहाँ पे कल रात तक यहाँ पे कुछ नहीं था, अब यहाँ पे इसमें थोड़ा सा ऐसे दगड़ गोटे उसमें ला के डाल दिया। वो दगड़ गोटे क्या रहता है, पत्थर एंड ऑल उसमें डाल दिया। ऐसे ट्रक, ये क्या बोलते हैं, ट्रैक्टर से ला के भर दिया बस, बाकी कुछ नहीं किया। और यहाँ पे देखो ये है, ए भाई है भाई, लद्दाख की कोई हिम्मत है क्या हमारे रोड के सामने? ऐसे ख़राब रोड तो भाई महाराष्ट्र में मिल जाएंगे सबसे ज़्यादा। तो थोड़ा सा हाईवे एंजॉय किया तो आप थोड़ा ये भी ऑफ रोड पैच भी देख ही लो कैसा रहता है। कोई ऑफ रोड नहीं भाई, हमारे यहाँ पे ऑफ रोड है सबसे बढ़िया। और ये देखो भाई, आप लोग को एक जगह दिखाऊँ क्या? ये देखो, ये यहाँ पे लिटरली मामू लोग की फ़ौज रहती है, स्क्वाड। ये देखो यहाँ पे एक मामा दिख गया अब, लेकिन वो मामा फ़ोन में बिजी था, इसके वजह से वो मेरे पे उसका ध्यान नहीं गया। नहीं तो एग्जॉस्ट वाली गाड़ी गई और मामा ने ध्यान नहीं दिया। ऐसा होता है कभी? तो भाई कुत्ता तो भाई ट्रिगर ही हो गया था, पता नहीं किसको देख के। वीडियो ख़त्म, लेकिन वाइब अभी बाकी है। और ये वाइब आप लोगों को कहाँ पे मिलेगी? नेक्स्ट वाले वीडियो में। वैसे मिलती तो हर वीडियो में है, जो ये वाला वीडियो देख रहे हो उनको तो भाई ये वाली वाइब अभी नेक्स्ट वीडियो में मिलेगी। सो मैं नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, हमारे चैनल को करना पड़ेगा सब्सक्राइब। और बस सब्सक्राइब करके काम नहीं चलेगा मित्र, उसका बेल आइकन भी दबाना पड़ेगा, ठीक है? और ज़्यादा से ज़्यादा प्यारा से कमेंट कर देना कि आप लोग को वीडियो कैसा लगा, क्या अच्छा लगा, क्या बुरा लगा। और लाइक करना ना भूलना। सो मिलते हैं वही वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।